भाई, क्या छींक रोकने से इंसान की मौत हो सकती है? तो देखो, पहले ये समझना होगा कि हमें छींक आती क्यों है। जब भी हमारे नाक में डस्ट पार्टिकल और जंक घुस जाते हैं, तो ब्रेन के पास सिग्नल जाता है कि इन्हें बाहर निकलना है। तो ब्रेन छींक की मदद से इन्हें बाहर निकालता है। अब देखो, जब भी हमें छींक आती है तो लगभग 160 पर आवर की स्पीड से आती है। मतलब इतना ज़्यादा फोर्स लगता है। अब अगर तुम छींक रोकी, तो ये प्रेशर तुम्हारी बॉडी के अंदर ही रह जाएगा, जिससे तुम्हारे गले में छेद हो सकता है, कान के पर्दे फट सकते हैं, तुम्हारी आंखों की नसें एकदम लाल होकर फूल सकती हैं, ब्रेन में इन्फेक्शन हो सकता है। पर मरोगे नहीं, शायद।